आज का कार्यक्रम जो नीति आयोग का समर्थन से आयोजित किया है और जो देश में 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में अच्छा काम करने वाले 5 क्षेत्रों में उनको चयन करके उनका पुरस्कार देने का कार्यक्रम, ये सचमुच में बहुत अभिनंदनीय कार्यक्रम है। इसलिए मैं मन में भी प्रसन्न हूँ। बिकॉज वाई फेलिसिटेशन, फेलिसिटेशन इज टू गिव इंस्पिरेशन टू अदर्स, दैट इज द पर्पस ऑफ दिस प्रोग्राम। इफ यू परफॉर्म वेल, इफ यू डू गुड वर्क, देन यू विल बी रिकग्नाइज्ड, यू विल बी रेस्पेक्टेड, दैट इज द मैसेज ऑफ दिस फंक्शन। डॉक्टर तुषार विनोद देवरस, शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी उल्लेखनीय कार्य इन्होंने किया है। दुनिया भर में 20 अवार्ड इनको पहले मिल चुके हैं। 25 साल से करियर काउंसलिंग में ये प्रयासरत है। माय डियर फ्रेंड्स, इंडिया वी हैव 65% ऑफ द पॉपुलेशन बिलो 35 इयर्स, बट यूथ दे आर एस्पिरेशनल, दे वांट टू सी ए न्यू इंडिया, दे वांट टू सी ए स्ट्रांग इंडिया, दे वांट टू सी ए प्रॉस्परस इंडिया, दे वांट टू सी ए हैप्पी इंडिया। That's why this reformation, and this reformation should happen at the grassroots level, and these are the people who have been identified and felicitated today. They brought the required changes and they could face the challenge. That's why these awards are given, Champions of Change Awards. They are bringing a change in their region, in their district, in their area, and in the lives of the people. This is very, very important aspect of the development story of the country. That's why I'm happy. It is my pleasure to felicitate the change makers who are sincerely trying to transform the governance in the 115 aspirational districts in India. I congratulate the media platforms, Power Corridors and Panchayati Times for having instituted the Champions of Change Awards to honor such exceptional people under the guidance of Justice K.G. Balakrishnan ji, former Chief Justice of India. I understand that the winners of these prestigious awards have been chosen through a rigorous selection process by a distinguished jury board. The awardees are those DMs, district magistrates, superintendent of police, members of parliament, Jilla Panchayat Mukhya, NGOs and individuals who have ushered in refreshing change in their districts through their commitment, dedication, creative interventions and innovations. They have all been inspirational leaders of the aspirational area. My dear sisters and brothers, those who work to make things around them better are driven by passion and compassion rather than the want for personal glory. The bureaucrat who writes wrongs, the cop who goes above beyond his call of duty to protect the serve the people, the businessman who sees beyond his profit, and the activist who puts his heart and soul into his cause should be celebrated and honored. Once again, I congratulate all the award winners. Let me also compliment the organizers of this noble ceremony. I hope that these awards will keep inspiring and motivating people to do more. I wish you all a very, very prosperous 2019, and let's all work together. चैंपियंस ऑफ चेंज में हम बात कर रहे हैं हर सेक्टर की, और उसमें एजुकेशन सेक्टर कैसे अछूता रह सकता है। डॉक्टर तुषार विनोद देवरस हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत स्वागत है सर आपका। और आपसे हम ये जानना चाहेंगे आज के इवेंट के बारे में, चैंपियंस ऑफ चेंज बनकर कैसा लग रहा है, क्योंकि एजुकेशन एक ऐसा सेक्टर है अगर वो ठीक ठाक काम करें तो बाकी सेक्टर्स अपने आप में शाइन कर सकते हैं और ज़्यादा बेहतर ग्रो कर सकते हैं। नहीं, बिल्कुल, बहुत ही इम्पोर्टेंट सेक्टर है। अपना फाउंडेशन एक बड़ा एजुकेशन है, मतलब चाइल्डहुड से स्कूल एजुकेशन से हायर एजुकेशन तक आप देखेंगे तो एक इंस्टीट्यूशन बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। टीचर्स हमारे लिए बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं, तो हम लोग बेसिकली करियर काउंसलर्स हैं। तो ये चैम्पियन ऑफ जो चैम्पियंस का जो अवार्ड्स ये जो मिल रहे हैं, ये हमारे लिए बहुत ही मॉरल बूस्टर है। हमें एक इंकरेजमेंट मिलता है कि हमें और अच्छा एजुकेशन क्षेत्र में काम करना चाहिए, और नई नई चीज़ें हमारी तरफ से भी जो भी हम कर सकते हैं स्टूडेंट्स के लिए, एजुकेशन के लिए, उसके इंडिया को अपने सुपर पावर बनाने के लिए, हम डेफिनेटली इस तरह के अवार्ड्स हमें इंकरेज करते हैं। आज जो इंडस्ट्री सबसे टॉप में चल रही है, 10 साल में नीचे आ सकती है। जो आज बॉटम में है, 10 साल में ऊपर जा सकती है। आज जो 9th स्टैंडर्ड का लड़का है, 3 साल 12th तक, 4 साल में भी ग्रेजुएशन, 2 साल 8 से 10 साल बाद वो करियर में जाता है।
10 साल में, आज 6 से 7 साल पहले बटन के फोन थे, आज 4G है और मे बी 10 साल में अपन 4G पे ऊपर आ सकते हैं, तो करियर भी वैसे चेंज होते हैं। दूसरा इंटरेस्ट के ऊपर, उसको लगता है इंटरेस्ट है मुझे, आज इंटरेस्ट बहुत मिसलीडिंग है, 13,000 से ज़्यादा करियर है, मुझे मालूम ही नहीं लॉ क्या है, तो मुझे लॉ में इंटरेस्ट है कि नहीं है वो बात की बात होती है, मुझे तो सब करियर के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं है, फैमिली बैकग्राउंड किसी ने बता दिया ये करियर अच्छा है, वो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक देता है, हमें बहुत तकलीफ होती है, लेकिन हम वो करते हैं क्योंकि वो अल्टीमेटली बाद में जाके स्ट्रगल करता है लड़का। मैकेनिकल इंजीनियरिंग किसी ने बोला अच्छा है ले लिया, लेकिन बाद में फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग पूरा छोड़ देते हैं, कम्प्लीटली नए करियर में हम लोग चले जाते हैं, और उसके कारण एक पूरा कोई 47 इयर्स में माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ बन जाता है, कोई 65 इयर्स में मिड लेवल में रिटायर हो जाता है। द डिफरेंस वही होता है कि हम लोग आइडेंटिफिकेशन ऑफ करियर बराबर नहीं करते, और उसके बाद सेकंड इज द इंस्टीट्यूशन, आज IIT से या IIM से MBA करना और किसी नीचे कॉलेज से MBA करने में बहुत फर्क है, आज हमें मालूम ही नहीं कि आज इंडिया में कौन से अच्छे करियर, मुझे चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है लेकिन इंडिया में टॉप 10 बीकॉम कॉलेजेस कौन से ये भी मैं सोचता नहीं, मैं घर के बाजू में कौन सा बीकॉम कॉलेज है, मैं पढ़ाई भी बंक करता हूँ क्लासेस और मुझे लगता है मुझे चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारे लिए है कि हम इंस्टीट्यूशन भी उसके बाद में चूज नहीं करते, उतना हार्डवर्क नहीं करते, आज IIT के लिए लड़का हार्डवर्क करता है लेकिन चार्टर्ड अकाउंटेंट से लिखने करता, वो भी करियर उतना ही इंपॉर्टेंट है, उतना ही ग्रेसफुल करियर है जितना है, तो एज अ करियर काउंसलर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इस तरह के अवार्ड्स भी बहुत इंकरेज करते हैं और हम लोग ग्रास रूट में जाके गांव-गांव में जाके ये सब पूरा मुहैया कराते हैं, और अभी लास्ट में हम लोग इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ को इंडिया में ला रहे हैं क्योंकि क्वालिटी ऑफ टीचर इंप्रूवमेंट करना भी बहुत जरूरी है। आज 12th स्टैंडर्ड में जाके पूछिए कितने लोगों को टीचर बनना है,